गया। उसका कारण था अमर। उसका बैकग्राउंड है मिलिट्री और वो भी मिसिंग। क्या करेगा पता नहीं। में जो ड्रग बस्ट हुआ उसका कारण मिलिट्री या पुलिस नहीं थी। जेल से पैरोल पे बाहर आया एक कैदी था। रोलेक्स, उसका नाम है दिल्ली। उत्तर प्रदेश में कहीं रहता है। तो बच्चा वहाँ ड्रिल अटक गया है। जरा पापा को बुलाओ ना। अरे भाई क्या यार उधर ड्रिल अटक गया। तू इधर क्या कर रहा है यार? हाँ ड्रिल अटक गया यार उधर। क्या देख रहा है? भले ही पुत्र माता को भूल जाए या माता अपने पुत्र को भूल जाए, प्राण तन को भूल जाए या तन प्राण को भूल जाए। हमारे साइड में माल गायब होने का कारण विक्रम नाम का एक आदमी था। वो बहुत बार मरने का नाटक किया है और बहुत बार वापस जिंदा होने का ऐलान भी किया है। कहते हैं कि उसका नामो निशान नहीं है। मैं नहीं मानता। अगर जिंदा हो तो वो पोते के साथ ही होगा। सुना है कि उसका पोता अमेरिका में है। रोलेक्स, ऐसे लोगों को ढूंढ के मारना बहुत मुश्किल है। पहले डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करते हो। अभी किसी के पास भी माल नहीं है तो